एक छोटे से गांव में रवि नाम का एक गरीब लड़का रहता था। उसके पिता मजदूरी करते थे और घर की हालात बहुत कमजोर थी। देख लूंगा। लेकिन रवि ने कभी हिम्मत नहीं हारी। रात को स्ट्रीट लाइट के नीचे बैठकर पढ़ाई करता था। लेकिन रुको, इस वीडियो को पूरा देखने से पहले अगर आप इंडिया से हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करें और अदर कंट्री से हैं तो कमेंट करें। सालों की मेहनत के बाद मैंने एग्जाम टॉप कर लिया। शाबाश बेटा। हम तुम पर बहुत गर्व करते हैं। आज वही गरीब लड़का एक बड़ा ऑफिसर बन गया। आज वही गरीब लड़का एक बड़ा ऑफिसर बन गया। आज वही गरीब लड़का एक बड़ा ऑफिसर बन गया। गरीबी कमजोरी नहीं, मेहनत से सब मुमकिन है।